साथियों नमस्कार। आप सुन रहे हैं कवि देवेंद्र कुमार दिवाकर की रचनाएं उन्हीं की जीवानी अमृत कलश पर। साथियों, आज आपको सुनाने जा रहा हूं गंगा अवतरण। भगीरथी का किस प्रकार इस धरती पर प्रादुर्भाव हुआ, वह सब आप इस कविता के माध्यम से सुनेंगे। एक कथा है। अयोध्या के नरेश राजा सगर के 60,000 पुत्र थे। जब सगर अश्व में एक यज्ञ कर रहे थे, तब अश्व की रक्षा के लिए उन्होंने पुत्रों को आज्ञा दी कि आप अश्व की रक्षा करना। उधर इंद्र देवता इस भय से कि कहीं राजा सगर मेरा इंद्र पद न छीन ले, उन्होंने घोड़े को चुराकर कपिल देव के आश्रम में बांध दिया। जब सगर पुत्र घोड़े को खोजते हुए आश्रम पर गए तो उन्होंने महर्षि कपिल को ही दोषी माना और उन्हें मारने की इच्छा से उनकी ओर बढ़े। तब भगवान कपिल ने हुंकार से और अंजलि में जल लेकर उनको श्राप दिया। वे भस्म हो गए। इसकी बात सुनकर राजा सगर को बहुत दुख हुआ। उन्होंने नारद मुनि से पूछा कि हे नारद, आप यह बताइए कि मेरे पुत्रों का उद्धार कैसे होगा। तब नारद जी ने कहा कि अगर स्वर्ग से गंगा को पृथ्वी पर लाया जाए और उस जल से उनका अभिषेक किया जाए तो वे मुक्त हो जाएंगे। अब समस्या थी कि स्वर्ग से जो ब्रह्मदेव के कमंडल में गंगा विराजमान थी, कौन लाए। इसके लिए राजा सगर ने भी तपस्या की, उसके पुत्र असमंजस ने भी की और फिर दिलीप ने भी की, लेकिन सभी विफल रहे। आगे चलकर दिलीप के पुत्र भगीरथ हुए। उन्होंने अपने पूर्वजों को विमुक्त हुआ देख दुखी भाव से कठोर तपस्या का व्रत लिया और गंगा को पृथ्वी पर लाने के लिए उन्होंने ब्रह्मा जी की हिमालय पर्वत पर जाकर कठोर तपस्या की। उस तपस्या से ब्रह्मदेव प्रसन्न हुए और उन्होंने कहा, भगीरथ वर मांगो। भगीरथ बोले, हे ब्रह्मदेव, आप मुझे गंगा माँ को दे दो, जिससे मेरे पूर्वज तृप्त हो जाए और मुक्त हो जाए। ब्रह्मदेव ने कहा कि मैं गंगा को तो छोड़ दूंगा, लेकिन उसे धारण करने वाला कौन होगा, क्योंकि उसके वेग को पृथ्वी धारण नहीं कर सकेगी। अतः आपको शिव की आराधना करनी होगी। तब भगीरथ ने शिव की कठोर तपस्या की, एक पैर से खड़े होकर हजारों वर्ष तपस्या की। तब महादेव जी ने प्रसन्न होकर कहा, भगीरथ वर मांगो। तब भगीरथ ने कहा कि हे देव, जब ब्रह्मा जी अपने कमंडल से गंगा जी को छोड़ेंगे, आप उसको रोक लेना। महादेव जी बोले, मैं अपनी जटाओं में उनको रोक लूंगा, आप निश्चिंत रहे। तब भगीरथ ने फिर ब्रह्मा जी से कहा कि आप गंगा माँ को छोड़े। तब उन्होंने गंगा को छोड़ा और महादेव जी ने अपनी जटाओं का विस्तार कर लिया और गंगा माँ उसी में आकर समा गई। फिर भगीरथ ने कहा, हे देव, हमारा कार्य विफल है, आप गंगा को थोड़ी सी धारा के रूप में मुझको दे दो। तब महादेव जी ने एक लटा खोली और गंगा को छोड़ा। भगीरथ का रथ आगे आगे चलता था और गंगा की धारा पीछे पीछे चलती थी। जहां जहां भगीरथ गए वहीं वहीं गंगा गई। अंत में भगीरथ का रथ सागर पर पहुंचा और उन्होंने अपने पूर्वजों को तृप्त किया। इसी बीच में राजा जनू की भी कथा आती है। जहां भगीरथ राजा जनू के यज्ञ में रुक गए थे, उसी समय गंगा ने उनके बाग उद्यान को उजाड़ दिया था और यज्ञ विध्वंस कर दिया था। तब भगीरथ की लाई हुई गंगा को जनू पी गए थे। भगीरथ ने फिर राजा जनू से विनय की, हे महाराज,
आप मेरी तपस्या को विफल न करे, आप गंगा को मुझे लौटा दे। तब राजा जिन्होंने अपने कान से गंगा को फिर से प्रकट किया था और तभी से माँ भगीरथी का नाम जाह्नवी पड़ गया था। इस कथा को आप इसी गंगा अवतरण नामक काव्य में आप सुनेंगे, तो सुने गंगा अवतरण। हे ब्रह्मदेव की तनया गंगे अभिनंदन, चिर अभिनंदन। हे ब्रह्मदेव की तनया गंगे अभिनंदन, चिर अभिनंदन। हर हर गंगे नमामि गंगे, हर हर गंगे नमामि गंगे। जब सगर पौत्र भगीरथ ने तुमको मांगा, तब ब्रह्मदेव ने कुमुंडल से तुमको तारा। जब सगर पौत्र भगीरथ ने तुमको मांगा, तब ब्रह्मदेव ने कमुंडल से तुमको तारा। फिर अनिष्ट देख भगीरथ ने शिव को साधा, फिर तो गंगा को शंभु ने सिर पर धारा। हो गया वेग सब शांत भ्रांत निश्चल गंगे, हर हर गंगे नमामि गंगे। हे ब्रह्मदेव की तनया गंगे अभिनंदन, चिर अभिनंदन। नमामि गंगे, हर हर गंगे। तब विफल देख भगीरथ ने फिर से शिव का आह्वान किया। अरे धरती पर गंगा लाने को कठोर व्रत उपवास किया। हो गए देव फिर से प्रसन्न, बोले भगीरथ अब वर मांगो। हो गए देव फिर से प्रसन्न, बोले भगीरथ अब वर मांगो। बोले भगीरथ हे महादेव गंगा माँ को मुझको दे दो। बोले भगीरथ हे महादेव गंगा माँ को मुझको दे दो। खुल गई जटा तब शंभु की, सुरसरी झरी हर हर गंगे, नमामि गंगे, हर हर गंगे। हे ब्रह्मदेव की तनया गंगे अभिनंदन, चिर अभिनंदन। नमामि गंगे, हर हर गंगे। और जब महादेव जी ने गंगा जी को पृथ्वी पर छोड़ दिया, तब भगीरथ रथ लेकर बढ़े। चल पड़े भगीरथ अवनी पर सागर को फिर से भरने को। भगीरथ के पीछे चली गंग भारत का आंचल तरने को। चल पड़े भगीरथ अवनी पर सागर को फिर से भरने को। भगीरथ के पीछे चली गंग भारत का आंचल तरने को। तब से भगीरथी पड़ा नाम, बढ़ गई धरा पर जल गंगे। आए भगीरथ शंभु मंडप अति विनय साथ मुस्कान लिए। तब से भगीरथी पड़ा नाम, बढ़ गई धरा पर शाम लिए। आए भगीरथ जन्हू मंडप अति विनय साथ मुस्कान लिए।
गंगा ने विध्वंस किया यज्ञ उद्यान बाग जल जल गंगे। गंग और जन्हू के यज्ञ मंडप को गंगा जी ने अपने में लीन लिया। गंगा ने विध्वंस किया यज्ञ उद्यान बाग सब जल जल गंगे। हर हर गंगे नमामि गंगे। हे ब्रह्मदेव की तनया गंगे अभिनंदन, चिर अभिनंदन। नमामि गंगे। हर हर गंगे। और आगे क्या हुआ सुने। हो गए क्रोध से लाल अंग जन्हू की आई अब बारी। पी गए गंग की तार तलंग, पी गए गंग की तार धार तरंग, नहीं छोड़ा धरती पर वारी। सब विध्वंस देख परिणाम भगीरथ जन्हू के आगे काप उठे। दे दो मुझको गंगा धारा मेरे पुर के आह्लाद करे। दे दो मुझको गंगा धारा मेरे पुर के आह्लाद करे। कर दया दृष्टि राजा जन्हों ने कान से झारी जल जल गंगे। और राजा जिन्होंने कान से गंगा जी को छोड़ दिया, तभी से गंगा जी का नाम जाह्नवी पड़ा। कर दया दृष्टि राजा जिन्होंने कान से झारी जल जल गंगे। हर हर गंगे नमामि गंगे। हे ब्रह्मदेव की तनया गंगे अभिनंदन, चिर अभिनंदन। नमामि गंगे। हर हर गंगे। और अंत में क्या हुआ। लेकर पावन गंगा धारा भगीरथ आए सागर तट पर। अपने पुरखों की राख देख तिलांजलि देते अंजलि भरकर। भर गया सिंधु फिर से जल से, उत्थान हुआ इस धरती का। भगीरथ की कठोर तपस्या से अब गौरव है इस भारत का। सब नगर गांव उद्यान बाग फलीभूत भरे जल जल गंगे। सब नगर गांव उद्यान बाग फलीभूत हुए जय जय गंगे। हर हर गंगे नमामि गंगे। हे ब्रह्मदेव की तनया गंगे अभिनंदन, चिर अभिनंदन। हर हर गंगे नमामि गंगे। जय हो मां भगीरथी। प्रिय दर्शकों, भारतवर्ष में ही नहीं विश्व में गंगा का गौरव बहुत बढ़ा चढ़ा है। जिसने अपने जीवन में एक बार भी इस गंगा का सेवन किया है वह मानव धन्य है, उसके पूर्वज धन्य है। यह भारत भूमि धन्य है जिसकी पवित्र माटी को अब गंगा अपने आंचल से सींचती हुई गंगा के तट पर नगर गांव उद्यान बाग हरे भरे करती हुई बहती रहती है। सदा उत्ताल तरंग से निरंतर बहती रहती है। इसको गंदा ना करे, यह हमारा कर्तव्य है, क्योंकि हमारे पुरखों ने इसको पृथ्वी पर लाने पर कठोर तपस्या की थी, क्योंकि यह देव नदी है। इसका सेवन भाग्यशाली पुरुषों को ही मिलता है। अतः
गंगा माँ का आदर करे और इसका सेवन करे और कमेंट में लिखे हर हर गंगे, जय माँ भगीरथी।